हेलो गाइस, जय हिंद, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। गाइस फाइनली आप देख रहे हैं इतना नाइट हो चुका है। अब नाइट हो चुका है, हम लोग हंसदेव बचाने के लिए आए हैं। अच्छा। और हमारे साथ हमारे डोमेश कुमार साहू जी और चेतन भाई भी है हमारे साथ। देखिए गाइस, हम लोग कैंप में रह रहे हैं, तो आपको कैंप का वीडियो दिखा। ये अपना कैंप है, ये जाली लगा हुआ है। आप बड़ा जैसे खोल दिए भाई। तो चलिए गाइस, ये अपना कैंप है अपना। आप लोग आइए गाइस, ऐसा कैंप मिलेगा आपको हंसदेव बचाने के लिए। आप लोग आगे आइए। और लकड़ी से मुक्त, क्योंकि हम लकड़ी बचाव करते हैं गाइस। देखिए लकड़ी नहीं है इसमें, एक भी लकड़ी नहीं है। देखिए टोपी। और ये है मनाली का शॉप, मनाली का मार्केट, जो किसी भी देश से कम नहीं है। मनाली का मार्केट जो बहुत ही शानदार है। मनाली का मार्केट काबिलियत तारीफ। पान वाले बेचते रहते हैं भाई, 20 रुपए का पान आपको मिलेगा। और बाकी क्या ही देख सकते हैं, टैलेंट। और ये टैलेंट भाई, मनाली का मार्केट बहुत ही सुंदर है, लंदन जैसा फील। मनाली और शिमला। कितने मिनट बनाया हो? 20-25 मिनट में। पाब्लो पिकासो था क्या कोई? पाब्लो पिकासो करके पाब्लो पिकासो जी कितने 30 सेकंड ना कि 50 सेकंड? 15 इनका तो अलग ही आर्ट स्टाइल है ना, वो पोर्ट्रेट्स नहीं। तो भैया हैं, हम घूम रहे थे, फिर भैया मिले जो वेरी टैलेंटेड पर्सन, जो डोमेश को हुबहू बनाते। भैया करनाल से, हरियाणा से। पीने खाने वाला भी नहीं है। भारत की संस्कारी लड़कियां हैं। के संस्कारी लड़का वाला। लड़के नहीं पी रहे, लेकिन लड़कियां पी रही हैं। ये डोमेश का दोस्तों आपके बीच प्रस्तुत कर दिए हैं भैया। 20 मिनट भैया? 20 मिनट। भाई मनाली आएंगे हमारे जूनियर्स, तो भैया से मिले। ये थे कलाकार। और गाइस अगर आप आएंगे टम्बोला का मतलब होता है सट्टाबाजी, जहाँ आपको ओपनली सट्टाबाजी खिलाया जाएगा, जहाँ डांस भी करते हैं। ये देखिए डांसर भी हैं, ये है मनाली भाई डांसर। और यहाँ आपको सट्टा खिलाया जाएगा दोस्तों। सट्टा खेलने के लिए जगह बहुत ही जल्दी अच्छे से बनाया गया है। तो मनाली का सीन ये लगा भाई। भाइयों ने माहौल उठा दिया है। माहौल है भाई, सिस्टम है भाई, सिस्टम है। पल्लव सर कहाँ लेके जा रहे हैं? कहाँ जाना है? ये तो है, किधर जाना है? चलो दोस्तों, अब मनाली का आज हमारा लास्ट डेट है, क्या ही बोल सकते हैं दोस्तों। और उधर देखिए मनाली, जिसको हिंदी नहीं आती वो हमारा कोई काम का नहीं। क्यों भाई? जो राम का नहीं वो हमारा नहीं, उसी जो हिंदी का नहीं वो हमारा। दोस्तों मनाली की सड़कों में गेड़ियाँ मार रहे हैं, मनाली की सड़कों में। और ये मनाली के ऊपर राजमहल, ताजमहल। गेड़िया बिच मार दिया खेड़िया। दोस्तों पूरी सड़कें मासूमियत से भरी हुई है, और खूबसूरत लड़कियों से मिल के आते हैं। लड़कियों से मिलते हैं, 2 मिनट बात करते हैं। क्या शॉपिंग, क्या मनाली बहुत ज़्यादा कॉस्टली है। चलिए दोस्तों, तो आज मनाली के मार्केट से हम लोग निकल के बाहर आ चुके हैं। आप मार्केट के बारे में पूछते हैं कि क्या बोल रही हैं? खाओ माँ कसम। अरे कसम की कौन सी बात? घटिया मार्केट और मनाली के बारे में डिस्कशन करते हैं। नेहा, तो लगता है कि मनाली में क्या चीज़ आपको बेकार लगा? मनाली के मार्केट में यही मतलब यही चीज़ मतलब प्यार करना बेकार लगा आपको मनाली में? 50 बार बोल रहे हैं, पढ़ने निकले वाले छात्रों को रात से दूर रहना चाहिए। अबे पढ़ाई लिखाई में ध्यान लगाओ, IAS बनो और देश को संभालो। यही चीज़ मतलब। और ये लड़कियों को बताओ कि जूता पहन के प्रसाद नहीं खाया जाता। हर चीज़ में दिक्कत है भाई। और प्रिया बैठ गई हैं रास्तों में खड़े हुए। दोस्तों क्या दिक्कत है? देखा यार, इसको समझाने और नास्तिक है, भगवान को नहीं मानती यार। मैंने खाती, मना कर देती, मैंने खाती। सुन ना, मेरे को जानना है ऐसा क्या हुआ था। ये तो खा ली, देख कहाँ रे, ये देख ले। शाबाश बेटा, बहुत बढ़िया मुन्ना। नेहा को बहुत जल्दी मेरे बच्चे की, तो सॉरी बच्चे की मौसी बुआ
बुआ मतलब तेरी बहन। मौसी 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 का मतलब क्या होता है? तेरी वाइफ की बहन है। ओके डन। साली आधी घर वाली होती है। भाई पैसा हो तो क्या कुछ नहीं हो सकता। ओ तो पूरी बना लेना। गाड़ी का अरे भाई एक रुमाल देना मनीष। देखो मैं रो नहीं रहा हूँ, मैं खुशी में मेरे आंसू निकल रहे हैं ना। शर्मा गई किरण। वैसे किरण बहुत ही अच्छी लड़की है, सब पता चला है सूत्रों से। अरे बस कर भाई, अब पागल करके पीछे छोड़ दे। घुल मिल गई है हमारे साथ गाइस। इतना जल्दी कभी नहीं घुल मिलना चाहिए। दूसरे लोग छटक गए हैं, दूसरे लोग मिल गए। मनाली के मार्केट के बारे में क्या इम्प्रूवमेंट की जरूरत है? रेट ज़्यादा काफ़ी ज़्यादा हाई है। रेट ठीक है गाइस। तो क्या हो गया रे? कोई दिक्कत नहीं है। ओके बस पैसा लेके आना पड़ेगा। भाई पैसा हो तो क्या कुछ नहीं हो सकता। और गाइस ज़्यादा बात नहीं करेंगे क्योंकि सब झूठ बोल रहे हैं। और 599 अपना बस आ चुका है। अब चलिए यहाँ चढ़ते हैं, उसके बाद चलते हैं। जल्दी जल्दी जल्दी, यहाँ पर बच्चे बहुत परेशान हैं, सबको भूख लगा है, जल्दी जल्दी चढ़ रहे हैं गाड़ियों में। और क्या ही कर सकते हैं। और मनाली कुत्तों अलग ही लेवल के रहते हैं, बहुत प्यारे क्यूट। आज गर्मी लग रहा है भाई। चलो चलो डोमिस डोंगेस हो गया था। डोमेस है कलाकारी। मैं वीडियो बना रहा था भैया जब आप कॉल कर रहे थे। अच्छा इसलिए कॉल आते हैं। चलो दोस्तों तो चलते हैं। और भैया काफ़ी ज़्यादा मूवी आप अपना चैनल बताओ। शेखर आर्मो। और दोस्तों ओ खत्म, बाय बाय, टाटा, गुड। अरे भाई नेहा चाहिए क्या हो रच को। तो गाइस अब ये जो 4 साल का सफर आप देख सकते हो। विधि क्या बोलना चाहते हैं? आज डीजे नाइट है, आज हमारे मनाली का लास्ट नाइट है। को पैसा बर्बाद। ज्यादा है कि हम लोग सफर नहीं कर पा रहे हैं और ये आग जो सबको जला देती है वो आज हमारा साथ दे रही है गाइस। ओके। जिंदा रहने के लिए ना। देवा बचावा हंस देवा बचावा इतनी लकड़ी जलावा। इसने माँ कहाँ हंसदेव बच्ची भैया हो, इतनी लकड़ी जलाते खुशी के लिए और ती हंसदेव बचाओ कहाते। गाइस ये आग जल रहा है और इस आग के साथ हमारी 4 साल की डिग्रियां भी जल गई। ये बताओ कौन सा सब्जेक्ट अच्छा लगता है? बैगन। 4 साल की इज्जत भी जल गई। तो गाइस मैं शायरी बोल रहा हूँ और आग जल रहा है और लोग हंस रहे हैं और यहाँ गाना बज रहा है। इसका मतलब यही है कि आज रात को हमारा नाइट डांस है। और हमारे साथ हमारे सारे दोस्त हैं। और डोमेश कुमार साहू डीजे ऑपरेटर डोमेश, आप कुछ बोलना चाहते हैं? इनके पास लफ्ज नहीं है। गाना कौन सा था? नेहा तो तेरे लिए डांस एक सरप्राइज भी कर देंगे। ऐसा क्या? तेरे लिए अलग से बताने यहाँ क्या है?